लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? इसकी माँ का भाई जिलेबी कब बटेगा? रे साला मेरा माथा पे चढ़ के जिलेबी मंगेगा। आतंक का दूसरा नाम बाबू भाई। 2 साल 20 रॉबरी, फिर भी कोई नहीं जानता हम कौन है और करते क्या है। समझ ये क्या हो गया?